ऑफिस जाना है। अरे बारिश हो रहा है, लेकिन छाता तो नहीं है मेरे पास। इमरजेंसी सा कैसे जाऊं? टॉयलेट जाऊंगा। हाँ नहीं भीग रहा हूँ। हाँ बारिश हो रहा है, आइसक्रीम भी खाना है। चम्मच नहीं है यार, अब आइसक्रीम कैसे खाएं? हाँ आइडिया, छाता से खाते हैं। ओके।